नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस और तो आज का जो वीडियो है ये टीडीएम डेयरी फार्म मोकामा से है। और आज का वीडियो काफ़ी खास होने वाला है इस मायने में, क्योंकि आप ये हमारे जो सामने एक मॉडल देख रहे हैं डेयरी फार्मिंग का, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। ये मॉडल बोले तो 10 गायों का मॉडल है और इसमें हर एक चीज़ इन्वॉल्व किया गया है। तो हमारे जो नए पशुपालक साथी, युवा साथी है, उनको डेयरी फार्मिंग को कैसे शुरुआत करना है और ये सीखने के मायने में अगर देखा है तो ये जो मॉडल जो हम जिस एरिया में अभी खड़े हैं, जिस जगह पे खड़े हैं, उसके बारे में ही बताएंगे। और इसमें काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है जो कि हम संभव सर से जानेंगे। तो नमस्कार सर, सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आपका भी स्वागत है प्रिंस जी टीडीएम डेयरी पे जी। तो आज का जो ये मॉडल है, आप इसमें हमारे दर्शकों को क्या सिखाने वाले हैं, ये बताइएगा जरूर सर। देखिए, हम लोग यहाँ जो है काफ़ी लोग ट्रेनिंग के लिए बोलते हैं। जी, तो अभी फ़िलहाल में आज के दिन में हम लोग यहाँ 3 लोग परमानेंट ट्रेनिंग पे हैं जी। इसमें से एक 20 दिन से ट्रेनिंग कर रहे हैं जी। और 2 लोग जो हैं समझिए कि 2 महीना के ऊपर हो चुका है उनका ट्रेनिंग का जी। तो उसके लिए हम लोग एक मॉडल बनाए थे कि ट्रेनिंग में उसको हर तरह का एक्सपीरियंस हो जाए। अच्छा। उसके लिए देखिए यहाँ पे टोटल 11 गाय और बछड़ी मिला के है। अच्छा अच्छा। ये एक ड्राई हो चुकी है जी। ये जो कि 17 अक्टूबर को बच्चा देगी, 20 अक्टूबर को जी। इसके अलावा इसका अभी 1.5 महीना हुआ है। अच्छा। और ये 27 लीटर दूध कर रही है। जी जी। इसके अलावा ये जो गाय है इसका अभी 22 से 23 लीटर दूध है। अच्छा। और समझिए कि इसको अभी एक महीना के आसपास हुआ है काविंग की। अच्छा अच्छा। इसके अलावा ये फर्स्ट लैक्टेशन की 20 महीना की एबीएस जिग की बाछी है। अच्छा अच्छा। अभी 18 से 19 लीटर दूध कर रही है। जी जी। और इसको बच्चा दिए हुए 15 से 18 दिन हुआ, 15-17 दिन हुआ है, एग्जैक्ट आइडिया नहीं है। इसके अलावा ये देखिए एबीएस प्रीत का बच्चा है। अच्छा। ये जी जी। और ये अब 2 महीना में ड्राई होगी। अच्छा। अभी ये 13 लीटर दूध कर रही है। अच्छा। और 2 महीना में ड्राई होगी। तो ये हो गया, देखिए लेट लैक्टेशन की गाय हो गई जी। एक हो गई जो बाछी है, अदंत बाछी जो जस्ट काविंग की है। जी जी। जिसका एनर्जी रिक्वायरमेंट पूरा करना जी। सबसे मुश्किल है। इसके अलावा ये हो गए ये दोनों जो सेकेंड लैक्टेशन में। जी जी। सेकेंड लैक्टेशन में मतलब 1 महीना के आसपास हुआ है काविंग का। इसके अलावा इसको हम लोग जो ट्रेनिंग हैं उन लोग से ड्राई करवाए थे। अच्छा, पूरा 7 दिन के अंदर कैसे हाई मिल्किंग गाय को ड्राई करना है। जी, जी। और 7 दिन में उन लोग इसको ड्राई किए, तो इसको ये भी एक्सपीरियंस हम लोग दिलाए। अच्छा अच्छा। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे 4 बाछी हैं। जी। इसमें से 3 बाछी जो है 8-9 महीना के आसपास है। अच्छा, अच्छा। और ये एक बाछी जो है ये 4.5 महीना की है। अच्छा अच्छा। ये वाली। जी जी। तो टोटल देखिए इसमें बाछी भी हो गई, ड्राई कैटल हो गया, ट्रांजिशन में, ये दोनों ट्रांजिशन में है। ये दोनों जो है ये दोनों ट्रांजिशन में है। जी जी। तो इसमें ट्रांजिशन चल रहा है, कैसे इसका ऑर्डर बनाना है, कैसे इसको बॉडी स्कोर जो है मेंटेन करवाना है। इसके अलावा और काविंग होगा तो भी उन लोग को हम लोग काविंग करवाएंगे। जैसे काविंग होगा सब करवाएंगे। तो ये हो गया। तो हर तरह का इसमें कैटल मौजूद है। अच्छा अच्छा। और ये एक हम लोग मॉडल के तौर पे रखे हैं। अच्छा जी। तो इसमें सीखने वाली बात है, मतलब हमारे दर्शकों के लिए या हमारे जो ट्रेनी आपके पास आएंगे तो उनके क्या सीखने वाली क्या बातें होंगी सर? देखिए, सबसे पहले तो देखिए कोई भी आदमी डेयरी करेगा या कुछ भी करेगा जी जी। तो उसके लिए उसको चाहिए प्रॉफिट। हाँ जी सर। तो मेन हम लोग का फोकस हम लोग उसको ये बता रहे हैं कि देखिए इसमें से 3 जो है वही 1 महीना के आसपास मतलब कि काविंग की हुई है। अच्छा। बाकी बाकी जितना भी है उसमें से देखिए ये वाली ड्राई हो चुकी है। वो दोनों ऑलरेडी ड्राई हैं। हाँ सर। ये वाली गाय अब ड्राई होगी 1.5 महीना में, 2 महीना में। जी। और वो 4 बाछी है, एक 5 महीना की और बाकी 8-9 महीना के आसपास। अच्छा अच्छा। तो इसमें देखिए ग्रोवर फेस की बाछी रेडी हो रही है। हीफर फेस में बाछी जा रही है, वो रेडी हो रही है। 2 गाय ड्राई में है, एक बाछी वहाँ जो है वो ड्राई में है, वो बच्चा देगी। अच्छा अच्छा। मतलब ड्राई में है मतलब कि ट्रांजिशन में है। जी जी। इसके अलावा ये एक बाछी अर्ली लैक्टेशन और 2 गाय 1 महीना के आसपास काविंग में है। जी जी। तो इसमें देखिए 3 गाय दूध दे रही है और एक जो है लेट लैक्टेशन में दूध दे रही है। इस 3.5 गाय पे भी 11 गाय देखिए पल रही है। अच्छा, पल रही है। हाँ। और इसका जो अगर आप हमसे पूछिएगा जी जी तो हम आपको पूरा जो है इसका जी बिल्कुल डिटेल्स बताएंगे, कैसे इनका दूध कितना होता है, कितना खर्चा होता है, क्या फीड खर्चा होता है, हर एक चीज़ बताएंगे। देखिए ये हम लोग की एबीएस ब्रूट की बाछी है। जी। ये अभी ड्राई पे है। तो अभी इसको हम लोग क्या दे रहे हैं
अभी जस्ट ड्राई हुई है जी। तो वापस दूध जल्दी उतर ना जाए, इसलिए हम लोग इसको दिन का जो है इसको 2 किलो सिर्फ दाना दे रहे हैं जी। और 1 किलो चोकर दे रहे हैं। अच्छा। और क्योंकि इसका वजन बहुत है हाँ। तो इसको ड्राई में भी समझिए 5 किलो 4 किलो देना पड़ेगा। जी, जी। लेकिन क्योंकि अभी जस्ट ड्राई हुई मिल्क फिर से वापस दूध ना आए, इसलिए इसको अभी हम लोग कम पे रखे हुए हैं। जी, जी। इसको टोटल समझिए कि 2 किलो दाना, 1 किलो चोकर और 4 से 5 किलो भूसा पे मात्र रखे हुए हैं बस। जी, जी। इसको जो है हम लोग ये 27 से 28 लीटर दूध करती है। जी। इसको 9 किलो दाना पे रखे हुए हैं हम लोग। 9 किलो दाना, जी। 15 किलो हरा चारा, जी। 7 से 10 किलो साइलेज जी, जी। और 6 किलो भूसा अच्छा। इसको रखे हुए हैं अभी फिलहाल। हाँ। इसका भी सेम है इस दोनों का, अच्छा। हालांकि दूध ही 27-28 करती है, 22-23 करती है, हाँ। लेकिन सेम है। जी, जी। ये जो बाछी है हाँ। ये 20 महीना की बाछी है अदंत, अच्छा, अच्छा। और इसको जो हम लोग हैं अभी 7 से 8 किलो दाना दे रहे हैं। हम लोग देते तो 8 किलो है, जी, जी। लेकिन ये 8 किलो पूरा खा नहीं पाती है। अच्छा, अच्छा। इसको कि इसका हम लोग वजन किए तो 370 किलो के आसपास वजन है, जी, जी। तो उतना दाना खा नहीं पाती है। 7 से 8 किलो दाना के बीच में दाना खाती है। हाँ। और हम दे देंगे 100 किलो तो ये थोड़ी बोलेंगे 100 किलो खा रही है। बिल्कुल। ये खा रही है 7 से 8 किलो के बीच में। जी सर। समझिए मेरा 8 किलो का खर्चा है, लेकिन ये खा पा रही है 7.5 किलो ही इसमें। इसके अलावा इसको भी 6 किलो दे रहे हैं हम लोग भूसा, 15 किलो हरा चारा जी। और 7 से 8 केजी साइलेज, अच्छा। इस 3 को। जी, जी। ये वाली जो लेट लैक्टेशन में गाय है, जी, जी। इसको हम लोग दे रहे हैं 6 किलो भूसा, अच्छा। 6 किलो दाना, जी, जी। और इसको हरा चारा वही 15 से 20 किलो हरा चारा दे रहे हैं। इसको सब मिला के, इसको साइलेज नहीं दे रहे हैं। जी। ABS टाइसन की 3rd लैक्टेशन में इस बार जाएगी ये। अच्छा, अच्छा। और लास्ट टाइम ये 34-35 लीटर दूध की है। गाय बहुत हैवी नहीं है, जी। लेकिन मिल्किंग में बहुत अच्छा है। HF जर्सी क्रॉस है, अभी ट्रांजिशन चल रहा है इसका। जी। अभी इसका 4 किलो ट्रांजिशन दिन का अच्छा। प्लस 6 किलो भूसा अच्छा। दिन का खा रही है। जी। इसके अलावा ये जो है ये बाछी है, हाँ, हाँ। ये जो है ये 18 महीना की बाछी है। जी, जी, ये जी। 1.5 महीना में बच्चा देगी, अच्छा। और इसका भी 4 किलो हम लोग ट्रांजिशन खिला रहे हैं। अच्छा, अच्छा। और 6 किलो भूसा दे रहे जी, हैं जी। इसको। हाँ। अब इसको उसके बाद बछिया की बारी आती है। हाँ हाँ बछिया की, चूँकि ये फर्स्ट टाइमर इसलिए हम थोड़ा इसको ज़्यादा दिन ट्रांजिशन में रखेंगे, अच्छा, अच्छा। ताकि इसका थन ऑर्डर सब जी, जी। डेवलप हो जाए। ये देखिए 4 बाछी है। जी। वो जो इस चारों बाछी का समझिए कि 8 से 9 महीना के आसपास का 3 बाछी है, 1 बाछी 5 महीना के आसपास है। इस सब को 4 किलो भूसा अच्छा। और 2 से 2.5 किलो दाना पड़ रहा है इस सब को। जी, जी। जो हीफर और दाना रहता है और एक को ग्रोवर दाना पड़ रहा है। कृषि पाला का ही हम लोग खिला रहे हैं सबको। तो जो 3 गाय है सारी को पाल रही हैं, तो क्या इसमें से प्रॉफिट भी हो रहा है या सिर्फ ये पाल ही रही है सर? देखिए ये जो हम लोग के जो ट्रेनीज हैं, जी। काफ़ी मतलब कि एंथुसियास्ट भी हैं। हाँ, हाँ। और साथ में काफ़ी टेक्निकल नो हाउ, पूरा मैथ्स गणित सब से उन लोग को मतलब कि फेमिलियर हैं। हाँ, हाँ, हाँ। तो रोज़ का उन लोग का काम है इसका रोज़ का रोज़ हिसाब करना और रोज़ का रोज़ हिसाब देना, अच्छा। हमको देना। जी, जी। तो देखिए जैसे कि कल का हम बताएं, हाँ, हाँ। तो इस सब का जो 4 गाय जो मिल्किंग में उसका 78 लीटर मिल्क हुआ। अच्छा। तो कभी 2-4 लीटर आगे पीछे होता था। अगर इसको हम लोग 50 के हम लोग का बिक जाता है, तो दूध का दे समझिए कि टोटल, चलिए दूध का बाद में करेंगे, पहले हम खर्चा का बात करते हैं। खर्चा का बात करें। खर्चा का देखिए टोटल जो है भूसा जो है यहाँ पे 55 से 60 किलो भूसा लगता है। जी, जी। 10 रुपये किलो अगर भूसा ले लीजिए, हाँ, हाँ। तो 600 रुपये का भूसा आ गया। हाँ सर। इसके अलावा जो है टोटल यहाँ पे जो मिल्किंग फीड है, जी। मिल्किंग फीड हो गया 9-9 18 और 18 और 8 26 और 6 32 जी। 32 और 2 34 मिल्किंग फीड हो गया। जी, जी। तो मिल्किंग फीड का समझिए 1000 के आसपास का आ गया जी। मिल्किंग फीड। हाँ, हाँ। इसके अलावा 4-8 किलो ट्रांजिशन हो गया। जी, जी। तो ट्रांजिशन का समझिए कि 8 किलो ट्रांजिशन 8 48, हाँ, हाँ। तो 500 रुपये का ट्रांजिशन हो गया, 1500। हाँ सर। और वहाँ पे समझिए कि 4 8 10 किलो वहाँ पे फीड हो गया, मतलब समझिए कि 400 रुपये का वो हो गया। जी। तो समझिए कि 1800 से 2000 का फीड हो गया। हाँ, हाँ। इसके अलावा 600 का भूसा हो गया, जी।
तो फीडिंग कॉस्ट इसका जो है 2300 से 2500 रुपया फीडिंग कॉस्ट आ रहा है। इसके अलावा दूध, इसके अलावा एक चीज़ वेरिएबल है, इस समय दवाई का बहुत कम खर्चा है। देखिए जो ड्राई हो गए उसमें दवाई का कोई खर्चा नहीं है, बिल्कुल जीरो। उस सब बाछी में कोई खर्चा नहीं है। देखिए एक चीज़ आप बताना चाहिए, ये जो HF है इसका थोड़ा सा खर्चा आता है, एक आध डेढ़ महीना में कभी कभार एक बार मेस्टाइटिस का शिकायत आता है, लेकिन हम लोग उसको भी हैंडल कर लेते हैं। तो जिस दिन उस मेस्टाइटिस का शिकायत है उसको हम लोग जो है एक्सपेंस में ऐड कर देते हैं। इसके अलावा इस 3 गाय में हम लोग का कोई खर्चा नहीं है। जो ये ABS ट्रॉय है, ये ABS जिग है, ABS प्रीत है, वो ABS टाइसन है, वो ABS जिग है। उस सब में हम लोग का देखिए दवाई का कोई खर्चा नहीं है। ये ABS ब्रूट है, ये ABS ब्रूट है। अब देखिए हम लोग का जो दूध जो है 50 के रेट से बिक जा रहा है, तो सब एवरेज 75 लीटर दूध है। हाँ, एवरेज 75 लेके 50 ले लीजिए तो 3700 रुपया का रोज का आमदनी है और 2300 से 2500 का खर्चा है। तो समझिए कि रोज आपका जो है 1300 से 1500 रुपया इसमें रोज का बचत हो रहा है। मात्र 3 गाय मिल्किंग पे है, एक गाय मिल्किंग पे है, लेकिन अब उसको ड्राई करना है 1 से 1.5 महीना। बाकी सब जो है 3 ड्राई कैटल है और 4 बाछी जो है, बाछी भी एकदम छोटी बाछी नहीं है, फुल फ्लेश समझिए 4 किलो भूसा और 2 से 2.5 किलो दाना खाने वाली, सानी खाने वाली बाछी है। इतना पल रही है। उसके बावजूद समझिए 1300-1500 रुपये का खर्चा है। हाँ, इसमें जिस दिन मेडिकल का किस खर्चा हो गया तो समझिए वो थोड़ा माइनस कर दिए। तो अगर सब चीज़ अगर नेट आप देखिए तो आराम से जो है दिन का आप इसमें 1000 से 1200 रुपया इसमें बच जा रहा है। तो कोई अगर अपने से करना चाहे तो उसका जो सबसे खराब से खराब दिन होगा क्या होगा कि 2 से 3 गाय मिल्किंग में होगी और 5 से 7 गाय खा रही होगी। तो यही मॉडल है वो। इसमें भी देखिए आपको बचत है, ऐसा नहीं, लेकिन वही है कि आपको मेडिकल पे आप कंट्रोल करना पड़ेगा। साथ में जो है कि थोड़ा जो फिजूल खर्ची सब जो होता है, आप ड्राई मैटर कैलकुलेट करके जब चलिएगा तो फिजूल खर्ची सब हट जाएगा। जैसे कि अब देखिए ये 9 किलो दाना खा रही है और वो जो है वो 8 किलो खा रही है। इन 9 किलो में 27 कर रही है, इन 9 किलो में 22-23 कर रही है और वो 8 किलो में 18-19 कर रही है। तो सबका अलग है। अब उस बाछी को अगर हम 8 किलो से दाना कम देंगे तो बाछी का शरीर टूट जाएगा। दूध तो दे देगी, नस्ल है, दूध देगी, शरीर टूट जाएगी तो अगला बार प्रेग्नेंट नहीं होगी। तो मेन हम लोग का टारगेट है कि दूध भी लेना है, 1 साल में 1 बच्चा भी लेना है, दवाई पे खर्चा भी कम करना है। तो सब जब करिएगा तो आपका जो है कि डेयरी जो है एक जो है कि सस्टेनेबल डेयरी, मतलब कि लंबा समय तक चलने वाला डेयरी जो है वो तभी आपका हो पाएगा। तो ये एक मॉडल हम लोग देखिए ट्रेनिंग के पर्पज़ से हम लोग मॉडल तैयार किए हैं और जो कर रहे हैं वो भी काफ़ी चीज़ सीख रहे हैं। और रोज़ इसमें हम लोग 2-4 चीज़ और इसमें ऐड करके रखते हैं। जैसे रोज़ उनका जुगाली गिनना, हर गाय का उनका जुगाली रोज़ गिनना है और रोज़ बताना है। जैसे इसका अगर 90 जुगाली है, अचानक से इसको कुछ हो गया तो आप गिनिए देखिएगा तो उसका जुगाली 60 हो गया होगा। और आपको अगर जुगाली पता नहीं है तो 60 जुगाली में आप बोलेगा नॉर्मल जुगाली है, तो वहाँ गड़बड़ा जाइएगा। इसका वजन नापना टेप से उसको लमसम 5% के मतलब कि एरर के साथ हम सिखा दिए हैं। वजन के साथ ड्राई मैटर भी वही लोग कैलकुलेट किया है। तो ड्राई मैटर कैलकुलेट किया, उसके बाद मतलब अपने हिसाब से सब चीज़ किया, किसको कितना साइलेज देना है, कितना भूसा देना है, कितना हरा चारा देना है, कितना दाना देना है। तो जैसे विक्रम है और हम लोग यहाँ तो अभी फ़िलहाल 3 लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं, उसमें विक्रम भी एक है और काफ़ी एंथुसियास्ट लड़का है। और मेन है इसका जो खासियत है कि सीखने का टेंडेंसी है और सीखने का लालसा इच्छा रखता है। और दूसरा है कि इस उम्र में जब इसके उम्र का लड़का लोग यूट्यूब शॉर्ट्स और फेसबुक यूज़ कर रहा है, उसमें ये आके मेहनत का काम करने का सोच रहा है और अपना एक रोजगार तलाश रहा है कि आके देखते हैं कैसा है नहीं है, फ्यूचर में हम भी इसको बड़े लेवल पे करेंगे या नहीं करेंगे, देख के मतलब जो भी यहाँ से लेके जाए। तो एक मॉडल हम लोग इन्हीं ट्रेनिंग्स के लिए किए थे। तो ये मॉडल है, तो इन्हीं हम चाहेंगे कि यही बताएं कि क्या क्या खर्चा है, क्या मतलब कैसे क्या हो रहा है। तो अपना परिचय बता दीजिए सर। जी प्रणाम, मेरा नाम विक्रम कुमार है। मैं बिहार जिला समस्तीपुर प्रखंड रोसा का रहने वाला हूँ। मेरी उम्र अभी 19 साल है और
हमको यहाँ आए 2.5 महीने हो चुके हैं। अच्छा अच्छा। और इस बीच में सर के सपोर्ट से मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी है। अच्छा अच्छा। और सर ने हमें यहाँ कुछ पार्टिकुलर गाय चुन चुन के दिए जिस पे हम ज़्यादा अच्छे से सीख सके। हर तरीके की गाय है यहाँ पे, जैसे कि ड्राई है, अच्छा, मिल्किंग है, हाई मिल्किंग है, ट्रांजिशन है और कुछ बाछी है, जो कि सारी गाय अलग अलग टाइप की है, जिससे हम लोग अपने जितनी भी होने वाली डेयरी की समस्या है या जिस कारणों से डेयरी फेल हो सकती है, उन सब तरीके की सारी गाय हैं जो अगर हम ये सीख जाते तो डेयरी फेल होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अच्छा। और ये सर का सपोर्ट है कि हमको ये इतना अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला है। तो एक मेरे मन में भी सवाल होता है बाबू कि क्या अगर हम गाय पालन कर रहे हैं तो साथ में अगर बछिया हम पालन करते हैं तो हम भी जानते हैं कि घाटा होता है, तो क्या इनके साथ में अगर ऐसा मॉडल मिले तो घाटा हो सकता है? नहीं, अगर ऐसा मॉडल मिले जिस तरीके से अभी मेरे पास है, उसमें घाटा नहीं होते। इसमें जो प्रॉपर मैनेजमेंट, फीडिंग, इन सब चीज़ पे अगर ध्यान दें तो घाटा नहीं है। अच्छा। प्रॉपर मैनेजमेंट से इसमें प्रॉफिट में ही है अभी। तो मेरा राय यही है कि ऐसे मॉडल में बाछा पालना भी हमारे नुकसान है, ये बल्कि फ़ायदेमंद की बात है। अच्छा। कि मिल्किंग साथ हमारा एक नेक्स्ट जनरेशन भी तैयार हो रहा है, जब ये रुकेगी तो हमारे वो तैयार हो जाएगी तब तक। तो प्रॉपर मैनेजमेंट में आप क्या क्या देखते हैं, मतलब सुबह में कितने बजे आप इसमें आ जाते हैं, क्या देखते हैं, क्या ऑब्जर्वेशन आपका रहता है? सुबह में यहाँ का काम 4 बजे स्टार्ट हो जाता है। अच्छा जी। तो यहाँ सबसे पहले साफ़ सफाई थोड़ी हो जाती है, फिर मिल्किंग, फिर हमारा खाना देने का काम स्टार्ट हो जाता है। फिर खाना वाना देते हैं, फिर 1 से 1.5 घंटे में खा लेती है। फिर उसके पूरे तरीके से अच्छे साफ सफाई दोबारा करके और नाद में पानी दे देते ताकि वो जब चाहे पी सके। तो जैसे इस गाय का दूध मान के चलिए आज 27 लीटर रहा, कल 25 लीटर, 24 लीटर, 23 लीटर रखी, तो क्या इसका रीजन कैसे पता करेंगे? इसके रीजंस हो सकते हैं कि जस्ट तो चिकन है, मतलब दूध घटा है तो कुछ न कुछ प्रॉब्लम है। अच्छा। तो यहाँ पे वैसे डेली पाज गिना जाता है। ये पाज जो होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा। तो डेयरी जो चलता है वो पाज पे चलती है। पाज जिस गाय का पाज नॉर्मल, वैसे नॉर्मली 40+ होना चाहिए पाज। अच्छा। और पाज लेकिन पार्टिकुलर गाय का कुछ अलग होता है, किसी का 60+ उसका नॉर्मल होता है, किसी का 70+ है। यहाँ मिल्किंग हाई मिल्किंग है तो इसका 55, 60, 65, 70, 80 एंड यहाँ तो एक तो 100+ भी पाज की है। अच्छा, अच्छा। तो पाज इम्पोर्टेंट है, पाज डेली चेक होता है। अगर पाज किसी का कम रहा है तो वहाँ पे पता चल जाता है कि प्रॉब्लम है। अच्छा। वहाँ अगर मिस हो गई तो आप, जैसा कि आपका सवाल था मिल्क, दूध कम गया तो वहाँ पे फिर प्रॉब्लम डिटेक्ट हो जाता है। और HI में होता है कि जो भी प्रॉब्लम होता है उसको क्विक एक्शन लेना होता है। अच्छा। तो अगर दूध कम है तो उसका पाज चेक किया जाता है, वो खाना खाई कि नहीं खाई वो देखा जाता है, फीवर देखा जाता है। अच्छा। इसमें हमें पता चल जाता है कोई दिक्कत है या नहीं। मैस्टाइटिस और मैस्टाइटिस भी चेक किया जाता है। अच्छा, मैस्टाइटिस भी चेक किया जी, क्योंकि HI में मैस्टाइटिस ज़्यादा होते हैं। अच्छा। क्योंकि इसमें केयर ज़्यादा चाहिए। तो अभी तक का अनुभव मतलब कैसा रहा आपका यहाँ पे आकर के? मतलब यहाँ का अनुभव तो बहुत अच्छा रहा है। यहाँ पे हम बन के कुछ और आए थे और सीखे इतना कि अभी एक लग रहा है कि बहुत सीखे हैं कुछ। अच्छा। जिसके बारे में हमको ABCD कुछ नहीं पता था, वहाँ पे अभी लग रहा है कुछ सीखे हैं। मतलब कुछ नया रोज दिन सीख रहे हैं? जी, डेली कुछ न कुछ नया हमें मिल रहा है। अच्छा। कुछ नया एक्सपीरियंस हो रहा है, कुछ नया सीख रहे हैं और अभी तक काफ़ी हद तक सीख चुके हैं और बहुत सारी चीज़ें अभी बाकी है जो सर के सपोर्ट से वो भी पूरा सीख जाएंगे। तो आपके जैसे अगर युवा साथी हैं तो अगर डेयरी फार्मिंग करना चाहें तो कर सकते हैं? देखिए, ये डेयरी फार्मिंग एक बहुत प्रॉफिटेबल चीज़ है, बट यही है कॉन्शियस रहना इम्पोर्टेंट है। हार्ड वर्क चाहिए ही चाहिए। चाहिए ही चाहिए। हाँ। इसमें एक ऐड करना चाहेंगे हम। जी जी जी। विक्रम जो है कुछ चीज़ जैसे देखिए ड्राई मैटर यही कैलकुलेट किया है सबका और उस हिसाब से खिला रहा है। जी जी। अब इसमें ऐड करेंगे कि देखिए ये 27 लीटर की जो गाय है जी जी उसका दाना और 18 लीटर की 18 महीना की जो बाछी जो दूध दे रही है 18 लीटर जी जी उसका दाना ऑलमोस्ट सेम है। अच्छा। तो यही किसान थोड़ा सा गलती कर देते हैं कि अगर कोई 18 लीटर दूध कर रही है तो उसको गिन के दे देंगे 6 से 7 किलो दाना, लेकिन हर गाय का हर समय रिक्वायरमेंट अलग है, हीफर का रिक्वायरमेंट अलग है। तो वही इसलिए हम अलग अलग तरह का यहाँ पे सैंपल दिए हुए हैं। मिल्किंग में भी 18 महीना की भी बाछी है, मिल्किंग में 18-19 महीना की,
सेकेंड लैक्टेशन भी है, जी जी। तो फर्स्ट लैक्टेशन भी है, बाछी भी है, तो सबको मिक्स किया गया है। अच्छा। इसके अलावा हम लोग जो है इसको प्रैक्टिकल थनेला कैसे चेक करना जी। है, प्रैक्टिकली हाँ। पीएच कैसे नापना है, जी। दूध घट गया तो पीएच नापना है, दूध घट गया तो फीवर चेक करना है, अच्छा। दूध घट गया तो जुगाली चेक करना है, जुगाली कम है इमीडिएट एक्शन, उसको एंजाइम ईस्ट जो भी कमी है वो दीजिए, इमीडिएट इस पर रिजल्ट आएगा। हाँ सर। इसके अलावा अगर थनेला आ गया, थनेला का एक्शन लीजिए। इसके अलावा पीएच गड़बड़ाया हुआ है तो पीएच का लीजिए। तो ये सब चीज़ प्रैक्टिकली देख रहा है। इसके अलावा किसी को अगर एआई हुआ तो 28 से 30 दिन में कैसे चेक करना है वो देखना है, उससे बहुत फ़ायदा है। इस सीजन में सबसे ज़्यादा छटने का चांस आता है। अच्छा अच्छा। तो वो सब प्रैक्टिकली हम लोग देते हैं। और इसका खासियत क्या है कि एक बार में ये इसको कैच कर ले रहा है, ग्रैब कर ले, एक बार में कर ले रहा है। सीखने की लालसा है अंदर से। मेन है कि देखिए सीखने का कोई उम्र नहीं होता है। जी, जी। हाँ, और उस समय जब हम तो फिर से बोल रहे एक बार फिर रिपीट करेंगे कि देखिए जो अब देखिए जब आके यहाँ कर लिया तो इसका दिमाग खुल गया। जी नहीं तो बाकी बहुत चीज़ होता है कि आप भी देखे होंगे, आप भी बहुत फार्म गए होंगे, जी जी बहुत चीज़ बताए होंगे, जी। लेकिन निकलने के बाद आपको भी लगता होगा कि दो ये तो उल्टा पुल्टा बोलता जी। है, वो दिमाग में आता जी, होगा। बिल्कुल बिल्कुल। अब जैसे ये आ गया था यहाँ आके देख लिया ना, किसी वीडियो के या किसी के भरोसे तो नहीं ना, जी, बिल्कुल, आके बिल्कुल अपना देख के कर रहा है, जो भी कर रहा है। तो हम लोग जो खाना देते हैं इसमें ड्राई इंपॉर्टेंट और ड्राई मैटर जो होता है ये बहुत एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। हाँ। इसमें होता है कि ड्राई मैटर वो एक चीज़ होता है कि हमारी गाय को सारी अलग अलग फेजेस की है, सबको जिसका बॉडी का जितना रिक्वायरमेंट है तो उतना हम लोग पुराने के लिए ड्राई मैटर निकालते हैं। अच्छा। तो ड्राई मैटर में हम लोग देखते हैं पहले मिल्क और उसका बॉडी वेट, उसके अनुसार हम लोग ड्राई मैटर कैलकुलेट करके सबको फीड देते हैं। तो यहाँ पे वज़न नापना भी एक कैसे किया जाता है वो भी यहाँ सीखे थे, कभी हम देखे नहीं थे वो चीज़, पर यहाँ सीखे हैं। मॉडल था। इसके अलावा एक ट्रेनिंग जो है हम लोग ट्रांजिशन में भी मतलब कि वहाँ पे ट्रेनिंग ले रहे हैं। अच्छा। तो उसका मॉडल भी हम बता देते हैं ट्रांजिशन में क्या। ट्रांजिशन में क्या मतलब बेहतर होता है सर? ट्रांजिशन में देखिए क्या है कि जो गाय हम लोग का मतलब कि अंतिम महीना में आ गई काविंग की, उसको स्पेशल केयर करने के लिए हम लोग ट्रांजिशन में ले जाते हैं। अच्छा। ताकि और उस पे जो है इस गाय का रिक्वायरमेंट जो मिल्किंग में है जी जी। और जो ट्रांजिशन में उसका अलग है। अच्छा। उसका फीड भी अलग है। जी जी इसके अलावा उसका केयर भी अलग है। जी। और सब मिला के जो है कि टोटली डिफरेंट मतलब कि फार्मिंग हो गया ट्रांजिशन और नॉर्मल। जी। तो ट्रांजिशन में भी 4 गाय हैं आपके पास? जी, हम लोग के पास देखिए ट्रांजिशन में यही 4 है कैटल। ये एबीएस जिग की बाछी है। अच्छा। इसको इसकी माँ जो है साहिवाल रेड सिंधी क्रॉस थी। अच्छा। तो अभी इसको बच्चा देने में समझिए कि 25 दिन है अच्छा अच्छा। इसको। तो ये फर्स्ट लैक्टेशन है, अभी 20 महीना के आसपास हुआ है। अच्छा। समझिए कि 21 महीना में बच्चा दे देगी। जी। ये एबीएस टाइसन है। अच्छा। ये वाली जी। इसका भी समझिए कि एक आधा हफ्ता में बच्चा देने का है। अच्छा। या एक हफ्ता में कभी भी बच्चा दे सकती है। जी जी। और इसका भी उम्र समझिए कि 24 से 25 महीना है। हाँ हाँ। ये सेकेंड लैक्टेशन में है। जी जी। ये वाली साहिवाल है। हाँ हाँ। इसका दूध अभी तो ज़्यादा नहीं है, अभी समझिए कि वही 10 लीटर के आसपास दूध है इसका। और ये वाला देखिए एबीएस जिग है। जी। इसकी मदर जो है एबीएस टाइसन है। जी जी। इसका जो बच्चा है ये रहा एबीएस बिग शॉट का बाछी है। अच्छा। ये इसका जी जी। ये वाला तो एबीएस जिग है। और अभी जब मिल्किंग में जब दूध भरती है तो बड़ा अच्छा इसका ऑर्डर बनाती है। अच्छा। और अभी समझिए कि 18 लीटर के आसपास मिल्क कर रही है। बच्चा दिए हुए इसको 8 से 10 दिन के करीब हुआ है। इसका देखिए दिन का 4 किलो ट्रांजिशन है, खिलाते हैं हम लोग। हाँ। साथ में 4 किलो भूसा। अच्छा। इसके अलावा हम लोग कुछ नहीं देते हैं। जी जी। इसका भी सेम है, हाँ। 4 किलो ट्रांजिशन 4 किलो भूसा। अच्छा। इसको जो है 4 से 5 किलो भूसा पड़ता है। अच्छा। इसको मिल्किंग फीड जो है 3 किलो पड़ता है। अच्छा। और 1 से 1.5 किलो चोकर पड़ता है। अच्छा। इसको भी सेम वही है, 4 से 5 किलो भूसा, हाँ। मिल्किंग फीड 3 किलो अच्छा। और 1 से 1.5 किलो चोकर पड़ता जी है। जी जी। तो टोटल देखिए यहाँ पे 8 किलो ट्रांजिशन पड़ रहा है। हाँ सर। इसके अलावा 6 किलो मिल्किंग फीड, जी जी। इसके अलावा 3 किलो चोकर पड़ रहा है। तो इसके अलावा अगर भूसा में देखिए जी जी। तो 4 4 8 और मतलब वही 18 किलो भूसा के आसपास जी, पड़ जी, रहा है। तो समझिए 150 से 200 रुपया भूसा का भूसा खर्चा का, है यहाँ पे। जी जी जी। इसके अलावा ट्रांजिशन में जाइएगा तो
500 रुपये ट्रांजिशन का खर्चा है, 40 रुपये 42 रुपये किलो रेट है ट्रांजिशन का जी सर। और इंटू 8 करिएगा तो वही 500 रुपये आया जी जी। इसके साथ इस दोनों का अगर जाइएगा तो 6 किलो अनाज पड़ रहा है। हाँ सर। तो 6 इंटू 35 मतलब हो गया 210 रुपया। 210 रुपया। और चोकर ले लीजिए 3 किलो तो 90 रुपया उसको ले लीजिए, 300 रुपया। 300 प्लस 500 800 रुपया दाना का खर्चा हो गया, ट्रांजिशन प्लस इस दोनों का जी जी। प्लस 200 रुपया हो गया इसका भूसा का खर्चा, प्लस मिल्क हो गया 10-11 लीटर इसका, 18 लीटर इसका, मतलब 29 से 30 लीटर। जी जी। तो 1500 रुपया के आसपास अभी इसमें मिल्क आ रहा है। क्योंकि यहाँ पे 8 से 10 दिन हुआ है, दोनों मिल्किंग अभी आई है और उसका मिल्क और बढ़ेगा जी जी। और 1000 रुपया के आसपास इसका खर्चा है। जी जी। तो देखिए ट्रांजिशन में भी देखिए अगर एक आध गाय आपका हो जाती है मिल्किंग पे तो हम लोग का यहाँ पे देखिए इसमें भी जो है अभी बचत में निकल जा रहा है। जी जी। तो मेन अभी हम लोग का जो है खर्चा जो है वो बाछी जो पल रही है उसी पे है, और जो कुछ कैटल ड्राई है तो ड्राई का खर्चा देखिए उसके साथ जो गाय है वो निकाल ले रही है। इसके अलावा बाकी हाई मिल्किंग में गाय जो है वो अलग चल रहा है। तो ये ट्रांजिशन का एक छोटा हम देखिए बहुत सारा जो भ्रातियाँ है डेयरी फार्मिंग उसको हम दूर करना चाहते हैं कि ट्रांजिशन करिएगा तो साथ में भी देखिए कोई बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है, उसको भी आप मैनेज कर सकते हैं। चलिए बहुत अच्छी सर आपने जानकारी दी हमारे दर्शकों के लिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपका भी धन्यवाद प्रिंस जी।